बकरे वाला बकरा खरीदता है कब? 8 महीना, 6 महीना, 7 महीना पहले 50,000 रुपए लगाता है, उसके बाद हर पल उस पर पैसा लगाते जाता है। अगर 10-20 हजार रुपए की आपको उसकी कमाई दिख रही है, उसकी मेहनत नहीं दिख रही, आप उसके दाने का पैसा दे रहे हो, उसकी मेहनत का तो आप कभी चुका भी नहीं पाओगे बकरे वालों को। आपके दाने पानी का पैसा दे सकते हो, मेहनत की कीमत नहीं दे सकते, जो मेहनत है ये फील्ड में। और ये एड़े लोग ही है जो ये फील्ड में है, जो दीवाने हैं ना वो ये फील्ड कर रहे हैं, बाकी और किसी के बस की नहीं है बकरेबाजी करने। जो एकदम जिगर के फटेले ना, इसके लिए मेरा एक और लाइन बहुत है कि भाई बकरे का शौक जो कर रहा है ना, वो शौक करने के लिए कलेजा शेर का चाहिए। जो मॉर्टेलिटीज और ये सब नुकसान होते हैं ना, वो तो अमन भाई कोई देखता भी नहीं है, वो कैलकुलेट